अलहमदल्ह रब्बिल आलमीन वस्सलात वस्सलाम अला रसूल करीम थोड़ी देर गौर करें ज़रा इस बात पर दुनिया में जिस कदर मीठी चीज़ें हैं मिठाइयाँ हैं बिस्कुट हैं केक है बर्फ़ी है गुलाब जामुन लड्डू कैंडीज़ टॉफ़ीज़ हलवा कितनी मीठी मीठी चीज़ें हैं और कितने शौक़ से खाई जाती हैं हम सब शौक़ से खाते हैं इसको ज़रा गौर करें यही चीज़ें अगर कड़वी होती तो क्या इतने खा रहे होते लोग इनको कड़वी हो तलख हो ये कौन खाता है इनको ना ये खाई ही इसलिए जाती हैं कि इनमें मज़ा है इनमें लज्जत है इनमें जायका है, इन है। यही बात कयास करें इस बात पर कि अल्लाह ने जो चीज़ भी गुनाह करार दी है जिसे हराम करार दिया है वो अगर इज्जत होते ख़राब होते तो उन्हें कौन करता गुनाह हराम है ही वो चीज़ें जिनमें लज्त मौजूद है जब अल्लाह ने ये चीज़ जिसे इंसान कहते हैं जब बनाया तो उस इंसान में अल्लाह ने यह तख्लीक कर दिया था जो जो चीज़ें ये पसंद करता है उसकी तशरीफ़ फरमा दी थी अल्लाह ने न जुय्या से हुआ मिनन सबसे पहले अल्लाह ने पसंदीदा चीज़ इंसान की जो है अल्लाह ने शुरू की औरत से कि सबसे पसंदीदा चीज़ औरत है इंसान की ना ये अल्लाह ने उसकी खसलत में लिख दिया अंदाज़ा लगाएं कि अगर हम जंगल ब्याबान में बैठे हैं कहीं है ही नहीं जहाँ किसी गुनाह पर हमारी जो है दस दस्तरस हो तो हम गुनह से ख़ुद ब खुद दूर हो गए गुनाह कर कैसे सकेंगे हम कि गुनाह हमारे सामने मौजूद ही नहीं है ये बिल्कुल इसी तरह है कि अल्लाह ने हमें बनाया बना कर इस दुनिया को मुजैन किया अल्लाह ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जुयन लन्नास मुजैन कर दिया हमने इंसानों के लिए इन ख़ूबसूरत चीज़ों को जिसमें सबसे पहली चीज़ अल्लाह ने औरत ज़िक्र की ना अंदाज़ा लगाएं कि कितना ख़ूबसूरत अल्लाह ने बनाया ये और कितनी डिमांड रख दी इसके सिंफ़ मुखालिफ में जिसका नाम जो है एक सिंफ जो है वो औरत है एक सिंफ मर्द है मर्द में कितनी तलब रख दी अल्लाह अल्लाह ताला ने इस बात और फिर बता भी दिया कि देखो फाल हम आजू रहा व तकवाहा हम तुम्हें भलाई भी बता देते हैं हम तुम्हें भलाई भी बता देते हैं आज ये इस विलाग में ये बात इसलिए कर रहे हैं कि ये सब बातें जो है अल्लाह और उसके रसूल की हिदायत हैं जो हमें पहुँचे ना और जब हम इनका जिक्र करेंगे तो इसका मकसद ये है कि हम रिमाइंड कराएं अपने आप को कि अल्लाह ने किस तरह हमसे एड्रेस फरमाया इस बात को ना कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना मा हर्रमा मा जोहरा मिन हवा मा बतन अहम्मद्लाम इनसे कह दीजिए कि अल्लाह ने फहाशी को हराम करार दिया है चाहे वो छुपी हुई हो या जाहिर हो हर किस्म का फैश काम अल्लाह ने जो है हराम करार दिया अब अगर ये फैश काम हमारी दस्तरस ही में ना हो हमारे देखने ही में ना हो हमारे काबू ही में ना हो तो हम करेंगे नहीं तो उसमें हमारा क्या तखबा हुआ फिर ना फिर तो हम सारे ही मुतकी है ना मज़ा तो जब है जब पानी में डूब कर इंसान जो है वो खुश रहे ना अल्लाह सुबहाना तआला ये चाहता है अपने नेक और खालिस बंदों से ना कि तुम्हारा करैक्टर ये हो कि तुम पानी में भी तुमने गोता लगाया है मगर इस दुनिया में गोता लगा लिया तुमने तुम्हें फहाशी छू कर नहीं गई तुम गुनाहों से दूर रहे हालांकि ये खसलत मैंने पैदा की थी तुम में कि गुनाहों की तरफ तुम्हारा दिल माइल हो फहाशी की तरफ तुम्हारा दिल माइल हो मगर तुम माइल नहीं हुए ये है तकवा मेरे भाइयों मेरे अजीज़ों और आज जो सबसे बड़ी खराबी है ये कुरान की जो आयत मैंने चुनी कुल इन्ना मा हर्रमा रब रबी अल्फवाशा माजवारा मिना ममा बतन ये फहाशी आज मेरे और आपके हाथों में है आज हमारे जवान बच्चों के हाथों में पहले आज से पचास साल बाद अगर देखें तो बहुत मुश्किल था इस फहाशी को ढूंढना इस नंगेपन को ढूंढना इस बेहयाई को ढूंढना मगर अब ये मेरे हाथ में आ गई है हमारे जवान बच्चों के हाथ में आ गई और यही तकवा है मैं अपने नौजवान बच्चों से कहूँगा कि अब आपका तकवा देखने के काबिल है ना आपकी उंगलियों के इशारे पर फाशी आपके सामने आ जाती है मगर सिर्फ इस खौफ से कि आप अल्लाह से डरते हैं उसको आगे बढ़ा दीजिए यही है तकवा कि हम बुराई हमारे सामने आए और हम बच कर निकल जाए उससे ना यकीन करें कि गंदगी में मुलव होने के बाद एक मिनट बाद ही इंसान का ज़मीर फ़ौर उसे मलामत करता है चाहे वो उसे माने या ना माने उसे मलामत करेगा कि तूने क्या गुज़र गया और इसी तरह जब हम किसी गुनाह से बच कर गुजर जाते हैं हो सकता है उस लम्हे हम ये सोचें कि हम भी इसमें डूब जाएं, मगर जब उससे बच कर गुजर जाते हैं एक लम्हे बाद भी आपके जहन में आपके शूर में ईमान की वो रोशनी पैदा होती है दिल का वो सकून और इतमान होता है कि आप अपने आप पर फ़ख्र करने लगते हैं कि मैं इस बुराई से बच गया अल्लाह ने मुझे इस बुराई से बचा दिया आज का टॉपिक ये इसलिए है कि ये नंगापन हमारे हाथों में है और इन जवान बच्चों के अलावा मेरे मुखातिब वो वो बहन भाई भी हैं वो जवान बच्चे भी हैं जो शादी हैं याद रखिए रात को जब आपका कंप्यूटर लैपटॉप खुला हुआ होता है या ये डिवाइस आपकी हाथ में है इसमें क्या क्या गंदगी नहीं जो आप देख सकें मगर जब अल्लाह ने कहा ये हराम है तो उस गंदगी का देखना भी हराम है शैतान को पसंद ये है फ़तल्लामा बेूर फलमा ज़ाक शजा रहता बदतला हम सौआत हमा व तफे यकशफा व तख व मिन विल जन हज़रत आदम को जब मना किया था कि ये फल मत खाना जब आपने ये पल खाया सबसे पहला काम ये हुआ कि अल्लाह ने जो उजूफ औरत और मर्द के छुपाए हुए थे वो फ़ौर ही जो है बग़ैर पर्दे के हो गए वो। अल्लाह के हुक्म की पहली नाफरमानी का नतीजा ये होता है कि इंसान दंगा हो जाता है ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये कुरान कह रहा हूँ व तफ़सा व तफे का यकान अल माँ मीमारा खिल जन्ना और फिर इंसान की सरिश्ती है कि अपने आप को नंगा नहीं देखना चाहता फिर वह अपने आप को ढका हुआ देखना चाहता है मेरे भाइयों और अजीदों अंदाजा लगाएं आज के इस दौर में जब फहाशी उंगलियों के इशारे पर हमारी जेब में मौजूद है हमारी मेज़ में मौजूद है हमारे टेबल पर मौजूद है ये वक्त है अपने आप को तकवा दिखाने का ये वक्त है इस गंदगी से बचने का अल्लाह ने हराम किया इस फहारशी को चाहे आपकी टैबलेट की चाहे आपके मोबाइल के फ़ोन पर हो आपके लैपटॉप की स्क्रीन पर हो टीवी पर हो आप घर में हैं कोई देखने वाला नहीं है मगर याद देखिएम्ला क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है ये गंदगी देखना भी अल्लाह ने आराम फरमाई है हाँ इसकी बहुत लस्ट है हमारे दिल में हमारे जहन में हमारा दिल करता है कि गंदगी देखें मगर तकवे का मज़ा ही जब है कि जब गंदगी सामने हो और हम इनकार कर दें उससे यही तकवा है यही इखलाकियात है यही वो बात है जो रूहानी तौर पर एक नेक आदमी का इरतक़ करती है जाहिर में नज़र नहीं आता हमें जाहिर में यही आता है कि जो कुछ है वो खा लूँ जो कुछ है इसे देख लूँ जो कुछ है इसे टच कर लूँ मगर जूँ जूँ हम गंदगी में मुलव होते हैं हमारा ईमान का दर्जा हमारा स्टैंडर्ड यकीन करें अल्लाह की नज़र में क्या खुद मेरी और आपकी नज़र में भी नीचा होता चला जाता है शायद मैं बाहर किसी को ना बताऊँ शायद आप किसी को ना बताएं कि आप रात को क्या देखते हैं मगर जहन में यह रहता है जब मैं खुतबा सुन रहा हूँ जब मैं कुरान सुन रहा हूँ तो मैं गौर करूँ कि रात को मैं क्या कर रहा था ना हलाल अल्लाह ने हलाल करार दिया है हलाल में अल्लाह ने जब हलाल करार दिया है तो गाय का गोश्त खाना भी हलाल है और अपनी बीवी भी हलाल है ठंडा पानी पीना भी हलाल है दूध भी हलाल है मगर इसी तरह नज़स भी हराम है शराब भी हराम है जुआ भी हराम है फाशी भी हराम है चाहे वो खुली हो चाहे वो छुपी हुई हो यही यही वो बात है जिसे हम कहना चाह रहे थे करना चाह रहे थे ख्याल रखें इस बात का तखवा बुलंद इस तरह होता है कि जब हम एक एक स्टेप करके तकवा का स्टैंडर्ड इख्तियार करते हैं जब इस बात को हम मान लें कि मैं ये इसलिए नहीं करूँगा इस्क्रीन इस पर भाई ले चाहे कितना ही कोई खूबसूरत पैगाम आ जाए कितनी ही खूबसूरत शक्ल हो बग़ैर आधे कपड़े उड़े हुए हैं आधे ना हुए हों आप मेरे भाई मेरे अजीजों से आगे कर दें यही तकवा है यही अल्लाह चाहता है कि मुझ में और आप में स्टैब्लिश हो यही बात है जिसकी कुरान हमसे चाहता है हम यही चाहेंगे कि कोशिश करेंगे इन शाह कि हमारी ज़िंदगी भी तकवे वाली ज़िंदगी हो जो चीज़ अल्लाह ने हराम करार दी है वो हमारे लिए हराम है चाहे कितनी खूबसूरत क्यों ना हो चाहे कितनी हमारी दस दस्तरत में क्यों ना हो और जो कुछ अल्लाह ने करने का हुक्म दिया है हाँ वो ज़रूर सख्त हैं हमारे आप पर हमारे ऊपर हमारे नफ्स पर बहुत ग्राह गुजरते हैं मगर क्योंकि अल्लाह का हुक्म है इन श्ल्ला वो बात हम करेंगे जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है और उस बात से इन रुकेंगे जिससे हमारे अल्लाह ने हमें रुकने का हुक्म दिया है मेरा अल्लाह मुझे और आपको तोफ़ी दे कि हम उसके पर परमल करें वमा अलिनाबलाक आखिर दामाना रब्बिल आलमीन